निश्चित रूप से कौरव सेना में कुशल योद्धाओं की कमी नहीं है पिताश्री, परंतु वृषसेन उन सबसे भिन्न है। उसकी सोच, उसकी प्रतिभा, उसका तेज प्रशंसनीय है। उससे द्वंद्व करते समय मैंने बहुत कुछ सीखा। समझ में नहीं आता कि उसमें इतना तेज आया कहाँ से। कुछ जन्म से, कुछ कर्म से। वो अंगराज कर्ण का पुत्र, उस पर तेज स्वतः ही आ जाता है अभिमन्यु।